हेलो एवरीवन, दिस इज शांतनु शर्मा और मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ Redmi 6 Pro की। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं इसके फीचर्स पे जो जो कि डिस्प्ले किए गए हैं इसके बॉक्स पे। तो स्टार्ट करते हैं इसके कैमरा सेटअप से। तो रियर में है 12+5 AI डुअल कैमरा सेटअप एंड फ्रंट में ये मेंशन नहीं है, बट मैं आपको बता दूं कि फ्रंट में इसमें है 5 MP का कैमरा। एंड व्हेन इट कम्स टू स्क्रीन, तो स्क्रीन साइज है इसका 5.84 इंच, दैट इज फुल HD प्लस डिस्प्ले, 19:9 एस्पेक्ट का रेशियो एज इट इज अ नॉच डिस्प्ले। और देन इसकी बैटरी 4000 mAh की बैटरी है विच ऑफर्स यू अ 2-day स्टैंड बाय। देन कम्स टू इट्स प्रोसेसर इज Qualcomm Snapdragon 625, जो कि देखा गया था MI A1 में। एंड it is a nice processor. I'm using an MI A1 for last 1 year and I'm not facing any kind of lag or something. तो काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, गेमिंग वगैरह स्मूथ है। देन इसके नीचे वाले इन फीचर्स पे आते हैं। तो ऊपर के ये 3-4 फीचर्स ऐसे ही हैं वो जो ऊपर मेंशन है, स्क्रीन साइज, बैटरी एंड ऑल। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। पोर्ट्रेट मोड इन फ्रंट एंड बैक। बैक में इट इज़ ऑब्वियस कि बैक में तो पोर्ट्रेट होगा एज इट इज़ अ डुअल कैमरा सेटअप, बट फ्रंट में भी इट गिव्स यू पोर्ट्रेट मोड। ये आई गेस सेगमेंट में फर्स्ट टाइम है। इस सेगमेंट में मुझे नहीं लगता कि और लोग, मतलब और कंपनीज ऐसे ऑफर कर रही होंगी, तो काफ़ी अच्छा है ये भी। देन फिंगरप्रिंट सेंसर एंड फेस अनलॉक इज ऑल्सो नॉट अवेलेबल इन दिस काइंड सेगमेंट। फ्रंट कैमरा से फेस को ट्रेस करके आपका फ़ोन का अनलॉक होना इज प्रीटी इम्प्रेसिव। then it supports IR remote. IR remote is seen in almost all of the MI phones, but इतना कोई ऐसा खास फीचर लगता नहीं है, but trust me it's very useful. तो MI UI पे काम करता है ये। MI यूज़र इंटरफेस, मोस्ट ऑफ द MI फोन्स वर्क्स ऑन इट एंड इट इज़ गुड। और ये शायद अवेलेबल होगा आपको MI UI 9.5 पे। Then made in India, as it is manufactured in आंध्र प्रदेश facility. ये जो फ़ोन ऑर्डर किया मैंने ये है गोल्ड कलर में 4GB 64GB वेरिएंट, ठीक है। तो ये मैंने मंगाया था अभी ट्यूसडे को, जो इसकी फर्स्ट सेल हुई है अमेजन और MI पे। ये हैं इसके इनवॉइस एंड ऑल। तो एक्चुअल में ये ऑर्डर करना था 4 जनों को एक टाइम पे, बट MI स्टोर पे 3 फोन्स में MI स्टोर खुले हुए थे और PC पे अमेजन स्टोर खोल रखा था। तो MI स्टोर वाज एक्सपीरियंसिंग हैवी ट्रैफिक, जिसकी वजह से वो लगातार हमें क्यू में दिखाते रहे। और क्यू में होने की वजह से तीनों में से किसी को नहीं मिला एंड आई वॉज द लकी वन। मैं PC पे बैठा हुआ था तो मुझे अमेजन पे मिल गया और 72 आवर्स में इन्होंने डिलीवरी कर दी। तो इट इज़ क्वाइट इम्प्रेसिव, क्योंकि ये बीकानेर मतलब थोड़ा दूर पड़ता है, बट स्टिल 72 आवर्स में डिलीवरी करना इज गुड। इट वाज टोटली अनएक्सपेक्टेड। तो डू नॉट एक्सेप्ट इफ सील इज ब्रोकन, ठीक है। सो इट कम्स, इसके ऊपर सारी वही चीज़ें हैं 12+5 एंड ऑल। तो इसको हटाते हैं। चलिए पहले एक बार इसका दैट इज समथिंग डिफरेंट है। ये एक ऐसी चीज़ है जो काफ़ी लोग हैं ऐसे जिन्हें डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड स्लॉट ये चाहिए होता है एंड मुझे तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इस चीज़ की। ऑल्दो आई हैव बॉट दिस फ़ोन फॉर माई मॉम, बट काफ़ी सही चीज़ है। मैं जो यूज़ कर रहा हूँ उसमें हाइब्रिड है। तो ये कुछ एक यूनिक फीचर्स हैं, लाइक नॉच डिस्प्ले इन दिस। ये दिखाई दिया था हमें Realme 1 में इस सेगमेंट में मिला था ये वाला जो नॉच डिस्प्ले था। चलिए स्विच ऑन करते हैं इसको इसकी बूटिंग होने देते हैं, तब तक आते हैं इसके कंटेंट्स पे।
तो कंटेंट्स में इसके है 1 यूनिट अडेप्टर, यूएसबी केबल, सिम एग्जेक्ट टूल, यूजर गाइड, वारंटी कार्ड एंड क्लियर सॉफ्ट केस, जो कि हमें मिला था Redmi Note 5 Pro में। हमें तो ना दिया MI A1 में। ये मच नीडेड चीज़ थी, बट आफ्टर मार्केट लेना पड़ा। This is the cover. So, cover. USB cable. And the documents. वारंटी कार्ड, ये सारा का सारा डॉक्यूमेंटेशन है। हालांकि ये काम नहीं आता। तो इस बॉक्स में सिर्फ हमने सिम एजेक्शन टूल ये छोड़ा है, ये इसको चलिए छोड़ें। तो ये है इसका अडेप्टर, विच इज़ मोस्ट प्रोबेबली नॉट अ पावर अडेप्टर, आई गेस। हाँ, ये नहीं है, पावर अडेप्टर नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं इनकी। और वो सेटअप हो चुका है, अब हम इसे यूज़ करने वाले हैं। तो लेट्स स्टार्ट विद दिस पेज। MI स्टोर, MI कम्युनिटी, MI रिमोट, ये टिपिकल MI थिंग्स, MI वीडियो, ये सारी की सारी देखी गई। UC ब्राउज़र, माइक्रोसॉफ्ट की इसमें ऐप्स हैं, स्काइप, लाइट, आउटलुक, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट। मोर ऐप्स में अवेलेबल होगी अमेजन, फेसबुक, फ़ोनपे, नेटफ्लिक्स एंड डेली हंट, and MI drop, music, weather, calendar, file manager, cleaner, notes, and let's come to settings. Settings में ये जो चीज़ है आपको मिलेगी हाइड नॉच, ठीक है। हाइड नॉच में ज़्यादा नहीं, ये पूरा ये वाला डिस्प्ले ब्लैक एंड हो जाएगा। और एक ये चीज़ अलग है, फुल स्क्रीन गेस्चर, इसमें जो आपके जो नीचे वाले सॉफ्ट कीज बटन जो हैं ये डिसेबल हो जाएंगे। एंड सी दिस इज हाउ इट विल वर्क। बैक के लिए उसे कर देते हैं वापस, एनेबल कर देते हैं, बटन्स आर एनेबल्ड। एंड जब आप राइट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेंगे शॉर्टकट्स, अ ब्रीफ नोट, स्टॉक्स, ओला कैब्स, क्रिकेट, कैलेंडर, इवेंट्स, एंड यू कैन कस्टमाइज इट अकॉर्डिंग टू यू। ये चीज़ एक काफ़ी यूनिक चीज़ है, मैंने किसी और में एक्सपीरियंस नहीं की है। तो ये है इसकी सिम ट्रे, जिसमें आपको दिया गया है डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड स्लॉट, सिम 1, सिम 2 एंड माइक्रो SD कार्ड स्लॉट। इसकी एक्सपेंडेबल मेमोरी है अप टू 256 GB। वापस अंदर कर देते हैं। और नीचे यहाँ पे नॉर्मल जो हमारा USB होता है, टाइप C नहीं है, और इसमें डुअल स्पीकर्स मिल जाएंगे एंड द यूजुअल 3.5 mm जैक, ऑडियो जैक। तो ये थी एक क्विक अनबॉक्सिंग Redmi 6 Pro की। ये एसेसरीज में मैंने आपको जो दिखाए थे, सॉफ्ट केस कवर डिज़ाइन बाय MI, एंड लगा के दिखा देता हूँ आपको। तो एक हफ्ते बाद मैं एक और रिव्यू डालूँगा इस फ़ोन का कि एज अ कंज्यूमर मेरा एक्सपीरियंस इस फ़ोन के साथ कैसा रहा। तो तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।